तो दोस्तों एक बार की बात है, मैं अपनी बजरी तोतों की कॉलोनी में पहुंचता हूं और मटकियों के अंदर देखता हूं तो दोस्तों बहुत सारे चिक्स मुझे देखने को मिलते हैं। छोटे छोटे बच्चे बहुत सारी मटकियों के अंदर यहां पर आपको देखने को मिल रहे होंगे। पर एक मटकी के अंदर दोस्तों केवल एक ही बच्चा था और वो भी बहुत ज़्यादा भूखा था। तो मैंने सोचा क्यों ना इसको कुछ खिलाया जाए, पर दोस्तों मैं नहीं खिला सकता था, तो वो बहुत ज़्यादा छोटा था। तो मैंने क्या किया, उसी के साइज़ के बच्चे को ढूंढा किसी दूसरी मटकी के अंदर, जिसमें कि दूसरी माँ या फिर दूसरी फीमेल जो है उसको खाना खिला सके। दोस्तों मैंने देखा कि उसकी बगल वाली मटकी के अंदर, जहाँ पर उसी